Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, I welcome to all of you in the online class of FEI. I hope you are all fine. Dear students, in previous lecture we have discussed about the energy and various forms of energy, and today we are going to discuss one more important and very interesting topic, that is kinetic energy. Now dear students, what this kinetic energy is? काइनेटिक एनर्जी वो एनर्जी होती है जो एक बॉडी में ड्यू टू मोशन से होती है. सो वी कैन से दैट काइनेटिक एनर्जी इज द एनर्जी विच इज ड्यू टू मोशन ऑफ ए बॉडी. उसको क्या कहते हैं? काइनेटिक एनर्जी कहते हैं. तो स्टूडेंट्स, जब भी कोई बॉडी मोशन में होती है तो दैट वाज एनर्जी नोन एज काइनेटिक एनर्जी. Let us have a look on this pic, dear students. Oh, what a beautiful pic this is. This water is flowing, and this water possesses what type of energy? Kinetic energy. So students, यहाँ से ये water आता है तो it is in motion. So that means it possesses energy known as kinetic energy. Now this man is running, so it possesses what type of energy? Very good, kinetic energy. Now this man is also moving, so it possesses energy known as kinetic energy. Dear students, this person is throwing a ball, so it possesses what type of energy? Kinetic energy. So we can define now kinetic energy. Energy due to motion of a body is called as kinetic energy. In previous lecture, मैंने dear students आपको बोला कि ये जो energy है, energy क्या होती है? Ability of a body to do work. उसको energy कहते हैं. अब ये जो kinetic energy है, आपको मैंने ये भी बोला कि different forms of energy है. Kinetic energy, potential energy, chemical energy, sound energy, etc. Now Our topic is kinetic energy. तो kinetic energy क्या होती है? Energy due to motion. उसको क्या कहते हैं? Kinetic energy. जब भी कोई body motion में हो, तो it possesses energy and this energy is known as kinetic energy. अगर students कोई body rest में हो, तो that does not possess kinetic energy. So energy due to motion of a body is called kinetic energy. Every object around us which is moving possesses kinetic energy. जो भी object, जो भी कोई body motion में हो, तो it possesses energy known as kinetic energy. For example, moving ball, running man, flowing water, moving bus, etc. They all possess what? Kinetic energy. They possess kinetic energy. The student's kinetic energy is denoted by K dot E or EK. यानी हम यहाँ पे capital E लिखते हैं और subscript K small लिखते हैं, तो it means kinetic energy. So kinetic energy is denoted by K dot E. तो students, यहाँ पे जो mathematical equation जो है kinetic energy, वो है half of mv square. Kinetic energy equal to 1/2 mv square. तो इसका मतलब है ये जो काइनेटिक एनर्जी है, इट डिपेंड्स ऑन टू फैक्टर्स. नंबर वन इज मास एंड वेलोसिटी ऑफ द बॉडी. काइनेटिक एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू मास. काइनेटिक एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या है? मास. एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू द स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी. डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी. यानी अगर मास ज्यादा, काइनेटिक एनर्जी ज्यादा, अगर वो बॉडी मोशन में हो. अगर वेलोसिटी ज्यादा, वेलोसिटी ज्यादा, तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा. तो मुझे बताइए डियर स्टूडेंट्स, अगर बॉडी रेस्ट में हो तो वेलोसिटी क्या बनेगी? जीरो. वेरी गुड. तो उसका मतलब है कि काइनेटिक एनर्जी बिकम जीरो. अगर वेलोसिटी जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी जीरो. सो काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स ऑन टू फैक्टर्स. वन इज मास एंड सेकेंड इज वेलोसिटी. अगर वेलोसिटी इंक्रीज, तो काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज. अगर वेलोसिटी डिक्रीज, तो काइनेटिक एनर्जी भी डिक्रीज होती है. तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी है, इसकी मैथमेटिकल इक्वेशन कैसे डिराइव की जाती है. लेट अस सी.
Dear students, you know that kinetic energy equal 1 by 2 mv square. आपको ये पूछा जाता है कि derive kinetic energy mathematically. तो आपको equation याद रखनी है kinetic energy equal to 1 by 2 mv square. Let us consider a body of mass m moving with initial velocity v. तो students, हम suppose करेंगे कि एक body है, इसका mass है m, small m से मैंने इसको denote किया, और ये बॉडी जो है ये इनिशियली मोशन में है, तो मूविंग विद इनिशियल वेलोसिटी v. इनिशियल वेलोसिटी को यहाँ पे मैंने स्मॉल v से रिप्रेजेंट किया है. लेट द बॉडी हैज कवर्ड ए डिस्टेंस s. तो कुछ टाइम के बाद हम ये सपोज करेंगे कि इस बॉडी ने कवर डिस्टेंस कितनी की, से s. लेट अ फोर्स F बी अप्लाइड ऑन द बॉडी एंड द बॉडी कम्स टू रेस्ट. तो स्टूडेंट्स, हम ये सपोज करेंगे कि इस बॉडी पे हमने फोर्स F अप्लाई किया और जो डिस्टेंस से ट्रैवल की वो S है, और फोर्स अप्लाई करने के बाद ये बॉडी रेस्ट में आ गई. तो मुझे बताइए, जब बॉडी रेस्ट में आ गई अब, तो इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, V. अब ये रेस्ट में आ गई, तो फाइनल वेलोसिटी मुझे बताइए. तो फाइनल वेलोसिटी, डियर स्टूडेंट्स, वेरी गुड, फाइनल वेलोसिटी बिकम जीरो. दस इट्स फाइनल वेलोसिटी बिकम जीरो. तो फाइनल वेलोसिटी, इसकी वेलोसिटी क्या बन गई, फाइनल जीरो, यानी फाइनल वेलोसिटी बिकम जीरो. नाउ डियर स्टूडेंट्स, नाउ वर्क डन. वर्क किसकी बराबर होती है, फोर्स इंटू डिस्टेंस, यानी प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, और वी कैन से दैट फोर्स एंड डिस्टेंस. इसको हम इक्वेशन वन नाम देंगे. वर्क डन टू स्विच ऑफ ए बॉडी इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी. तो स्टूडेंट्स, जब हम वर्क करते हैं तो एनर्जी कंज्यूम होती है. तो चूंकि ये बॉडी मोशन में थी, तो हमने इसको स्विच ऑफ किया, तो ये जो वर्क डन हमने की, ये इक्वल है इसकी काइनेटिक एनर्जी के बराबर. सो वर्क डन टू स्विच ऑफ ए बॉडी इज इक्वल टू इट्स काइनेटिक एनर्जी. तो इस वर्क को हम रिप्रेजेंट करेंगे अब काइनेटिक एनर्जी से. सो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एफ इंटू एस. यहाँ पे इस डब्ल्यू के मैंने इसको रिप्लेस किया काइनेटिक एनर्जी से, क्योंकि वर्क डन टू स्विच ऑफ ए बॉडी इज इक्वल टू इट्स काइनेटिक एनर्जी. जो इस बॉडी, चूंकि ये बॉडी मोशन में थी, तो इसको कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी. अब हमने इसको स्विच ऑफ किया, तो हमने क्या किया, वर्क की, तो वो वर्क इक्वल होगी इसकी काइनेटिक एनर्जी के बराबर. सो दिस वर्क डन इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी. सो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एफ इंटू एस. इसको मैंने इक्वेशन सेकेंड नाम दिया. नाउ डियर स्टूडेंट्स, यूजिंग थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन. हम थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन इसमें आप हम यूज करेंगे. तो मुझे बताइए, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है. वेरी गुड, वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस. वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस. तो फाइनल वेलोसिटी वी स्क्वायर वो क्या है, जीरो. तो इनिशियल वेलोसिटी को मैंने यहाँ वी से रिप्रेजेंट किया, स्मॉल वी से. सो माइनस वी स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस. तो जीरो, हम उसको दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो ही आएगा. सो यहाँ पे हम जीरो यहाँ पे मेंशन ही आप नहीं करेंगे. सो वी गेट माइनस वी स्क्वायर इक्वल टू टू इंटू माइनस ए इंटू एस. तो मुझे बताइए, जो माइनस ए है, ये क्यों माइनस मैंने लिया. एक्स ए क्या रिप्रेजेंट करता है, एक्सेलरेशन. वेरी गुड. तो स्टूडेंट्स, याद रखिएगा कि ये जो ए है, इट रिप्रेजेंट्स एक्सेलरेशन, एंड दिस एस रिप्रेजेंट्स डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय द बॉडी. तो स्टूडेंट्स, मैंने ए माइनस क्यों लिया, ये इसीलिए क्योंकि जब बॉडी रेस्ट में आ गई, तो इसकी वेलोसिटी डिक्रीज होती है, और जो एक्सेलरेशन है, जब वेलोसिटी डिक्रीज होती है, तो एक्सेलरेशन को हम रिटार्डेशन कहते हैं. तो उस रिटार्डेशन का मतलब है नेगेटिव एक्सेलरेशन. तो नेगेटिव एक्सेलरेशन को मैंने यहाँ माइनस ए लिया. तो दिस ए रिप्रेजेंट्स एक्सेलरेशन, एंड माइनस इंडिकेट्स दैट द बॉडी हैज डिक्रीज द वेलोसिटी, द बॉडीज वेलोसिटी इज डिक्रीज्ड. तो नेगेटिव एक्सेलरेशन इज नोन एज रिटार्डेशन. तो उसको मैंने यहाँ पे माइनस ए से रिप्रेजेंट किया. तो ये माइनस वी स्क्वायर इक्वल टू तो माइनस टू ए एस. ये टू माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे बनेगा, यहाँ पे क्या रहेगा, वी स्क्वायर इक्वल टू ए एस. तो डियर स्टूडेंट्स, अगर हम यहाँ ए निकालेंगे, तो ए किसके बराबर आएगा, ए विल बी इक्वल टू वी स्क्वायर डिवाइड बाई टू एस. तो मैंने क्या किया, यहाँ मैंने ए निकाला,
तो ए विल बी इक्वल टू वी, यहाँ पे आएगा वी स्क्वायर, यहाँ पे आएगा डिवाइड इसका 2s हो जाएगा। जब इसको आप ट्रांसपोज करोगे यू विल गेट ए इक्वल टू वी स्क्वायर डिवाइड बाई 2s। तो स्टूडेंट्स फ्रॉम न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, तो न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन क्या है, फोर्स इक्वल टू मैस इंटू एक्सलरेशन, यानी फोर्स इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ मैस एंड एक्सलरेशन। सो एफ इक्वल टू एम, तो एक्सेलरेशन का वैल्यू भी आपने निकाला, ए इज इक्वल टू वी स्क्वायर बाई 2s। तो इस ए का वैल्यू हम यहाँ पे देंगे वी स्क्वायर डिवाइड बाई 2s, एफ इक्वल टू एम, ए का वैल्यू वी स्क्वायर बाई 2s। सो तो अब हम ये जो एफ इक्वल टू मैस, एफ इक्वल टू एम इंटू वी स्क्वायर बाई 2s, ये हम काइनेटिक एनर्जी जो अभी हमने इक्वेशन निकाली वो है काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एफ इंटू एस। ये देखिए ये इक्वेशन काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एफ इंटू एस, ये इक्वेशन सेकेंड है। तो यहाँ पे हम पुट करेंगे इसका वैल्यू, सो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एफ इंटू एस, तो एफ जो है वो है एम वी स्क्वायर बाई 2s। तो ये एस अपना ही एस है, सो वी गेट, तो ये एस और एस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यू विल गेट 1/2 एम वी स्क्वायर। सो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू 1/2 एम वी स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स ये फॉर्मूला आपको याद रखनी है, काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू हाफ ऑफ एम वी स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स काइनेटिक एनर्जी जो है इट डिपेंड्स ऑन द टू फैक्टर्स, मास एंड स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी। यानी अगर हम वेलोसिटी इंक्रीज करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज हो जाएगी, अगर मास इंक्रीज करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज हो जाएगी। अगर स्टूडेंट्स हम वेलोसिटी डिक्रीज करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी भी डिक्रीज होगी। तो स्टूडेंट्स ये आपको याद रखनी है। तो आई होप कि आपके टॉपिक अच्छे समझ में आया होगा। फी अमानिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।